हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बेनाड्रिल कफ फार्मूला। तो दोस्तों, बेनाड्रिल सिरप बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है। तो ब्रांडेड है यह। जैसे अगर एडल्ट ले रहे हैं तो इसको 10 ml 3 बार ले सकते हैं, बच्चे ले रहे हैं 5 ml 3 बार ले सकते हैं। ठीक है। तो दोस्तों, अब इसके फार्मूला पर हम लोग बात करते हैं। तो इसमें मिला हुआ है डिफेनहाइड्रामाइन, ठीक है, हाइड्रोक्लोराइड और एमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट और इथानॉल सिरप। ठीक है, इसका यह फार्मूला है। तो दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है खांसी के लिए। ये ठंडियों के मौसम में आप देख रहे हैं, खांसी, सर्दी और गले में खराश, पूरा इसमें लिखा हुआ 150 ml में यह सिरप है। दोस्तों, तो इसकी प्राइस की बात करते हैं तो इसकी प्राइस है 129 रुपये। ठीक है। और बहुत ही ज़बरदस्त सिरप। जैसे आपको जुकाम है, नाक से पानी आ रहा है और गले में खराश है, या फिर आँख से पानी आ रहा है, ठीक है, खांसी हो, जुकाम हो, आँख से पानी आए, नाक से पानी आए, या फिर ये जो कफ होता है, ये फेफड़े से लेकर फेफड़े नली तक, गले तक पूरा ये कफ को पतला कर देता है, जिसकी वजह से आसानी से कफ बाहर निकल आता है। ठीक है दोस्तों। तो सर्दियों के मौसम में खांसी बहुत आम हो जाती है और यह सिरप बहुत ही ज़बरदस्त है। तो आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर प्रेस कर ऑल पर सेलेक्ट करिएगा, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सर्वप्रथम पहुंच सके। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ठीक है, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।